أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر آمنت بالله صدق الله العظيم وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة وسلاما عليك يا سيدنا يا رسول الله معزز مكرم حاضرين آج کا جمعہ ماہ ذو القعدہ کا آخری جمعہ اور ماہ ذو القعدہ کے مہینے کی بالکل آخری تواریخ میں سے ہے یعنی اس مہینے کے بعد بلکہ دن دو دن کے بعد ذو الحجہ کا مہینہ جو کہ اسلامی سال کا سب سے اخیر مہینہ ہے اور اسلامی اعتبار سے اس کی اہمیتیں امت مسلمہ کے پاس امت مسلمہ کے نزدیک دیگر اور مہینوں سے سوا ہے اس اعتبار سے کہ ماہ ذو الحجہ میں حج بیت اللہ کی اہم ترین عبادت کی انجام دہی بھی ہوتی ہے حج بھی ادا ہوتا ہے تو ساتھ ساتھ اسی ذو الحجہ کے مہینے میں قربانی کی عبادت کا اہتمام بھی دنیا جہاں میں امت مسلمہ کرتی ہے قربانی کا مہینہ ہے حج کا مہینہ ہے ان دو اسلامی اہم ترین عبادات کی ادائیگی کے اعتبار سے اس مہینے کی اہمیت امت مسلمہ کے نزدیک مسلم ہے تو ساتھ ساتھ کوئی بھی چیز ہو تو اس کی جو آخری منزل ہوتی ہے یا آخری موقع ہوتا ہے تو وہ اہم ترین جانا جاتا اور شمار کیا جاتا ہے اسلامی سال کا سب سے اخیر مہینہ ہونے کے اعتبار سے بھی اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے کہ جب کوئی چیز اپنے اختتام کو پہنچنے کو ہوتی ہے تو اس کی اہمیت اور مزید بڑھ جاتی ہے کوئی بھی چیز انسان کے اس کے اپنے نزدیک ہو کوئی بھی نعمت اس کے اپنے نزدیک ہو وہ نعمت اگر اختتام کو پہنچنے والی ہے بس بالکل اس کے گنے چنے دن رہ گئے یا بالکل یا محدود اور گنی چنی مقدار اس کی باقی رہ گئی ہے تو انسان وہاں پر دیکھ کے اس نعمت کا فائدہ اس نعمت سے فائدہ اٹھاتا ہے کوئی اگر مثال کے طور پر عمر زندگی ہی ہے تو جب اس کو اگر پتہ چل جائے کہ زندگی میرے اپنے پاس ہے لیکن یہ جو دن ہے میری اپنے پاس کی زندگی کے اب یہ دن بالکل گنے چنے دن رہ گئے ہیں تو پھر انسان ان دنوں کی قدر و قیمت کا بہت زیادہ اہتمام کرتا ہے اور قدر و قیمت کو اپنے نزدیک مسلم جانتا ہوا اور قدر و قیمت کو جانتے ہوئے اس کی قدر و منزلت کے ساتھ ان دنوں سے استفادہ کرتا ہے یوں تو انسانی زندگی خود ایک ناپائیدار زندگی ہے سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں یہ جملہ ہر عام و خاص کی زبان پر
जारी व सारी है, राइज है, हर कोई कहता ज़रूर है, लेकिन उसके बावजूद भी पल की खबर नहीं। सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी उसकी ज़िंदगी से उसका कुछ ऐसा महसूस नहीं होता उसकी ज़िंदगी से कि वो वाक़ियतन अपनी ज़िंदगी के बचे कुचे या गिने चुने दिन को उसकी क़द्र क़ीमत को जानकर उसे इस्तेफादा कर रहा हो। हाँ, इसके बरखिलाफ़ अगर कोई डॉक्टर अगर कन्फर्म कर दे, जैसे अमूमी तौर पर होता है, भाई ये कैंसर का आरेज़ा इनको लाहिक हो गया है और डायग्नोस्ड हो गया कि ये ऐसा मुहलिक कैंसर है, इसका इलाज मुमकिन नहीं, तो वहाँ पर आम तौर पर डॉक्टर्स कुछ महीने और कुछ दिन या कुछ साल दे देते हैं। अब इनके पास 1 साल ही बाकी है कि बस ये 3 महीने के कोई इलाज मुमकिन नहीं है इनका, 2-3 महीने इनकी ज़िंदगी के है बाकी, बस गिने चुने दिन है। ऐसा कुछ हो जाने के बाद में वो फिर वो गिने चुने दिन या गिने चुने हफ्ते या गिने चुने महीने या गिने चुने साल, 1-2 साल का जब पीरियड डॉक्टर मार्क कर दे देता है, निशानदेही कर देता है कि बस इनकी ज़िंदगी बस इतनी ही मुख्तसर है, तो वहाँ पर उस शख्स की ज़िंदगी में एहसास होता है, महसूस होता है ऐसा कि वाकईतन वो ज़िंदगी के बचे खिचे दिन की क़द्र क़ीमत जान गया है और उससे इस्तेफादा कर रहा है। बहुत सारों की ज़िंदगी कन्वर्ट हो जाती है, तब्दीलियाँ, अक्सर इनकलाब आ जाता है, भई ऐसा कैसा हो गया, ऐसी कैसी तब्दीली इनके अंदर आ गई, कितनी दूर पड़े थे दीन से और नमाज़ों का कोई एहतमाम नहीं था, खैर खैरात सदका खैरात के मामले में बहुत हाथ खींचा हुआ इनका रहता था, कभी आगे नहीं बढ़ते थे, लेकिन अब का मामला अब तो बिल्कुल मुख्तलिफ है कि बिल्कुल हर नेक और खैर के काम में आगे आगे बढ़े हुए नज़र आते हैं। वाकईतन वाकया ये होता है कि वहाँ पर एक डॉक्टर उनकी ज़िंदगी के एक महदूद दिनों को बता देता है, तो ये आखिरी जो दिन और आखिरी जो मौका होता है, भाई इंसान के पास भी इंसान समझता है दीगर, और उसके पास पैसा, पैसे की फरावानी या माल की कसरत है, आमदनियाँ काफ़ी ज़राए से आमदनी हो रही है, और वहाँ पर उसके अखराजात और हाथ उतना खुला खुला नज़र आता है, लेकिन फिर आमदनियाँ महदूद हो गई, ज़राए और वसाइल खींच लिए गए, आमदनी के जो सोर्सेस है, सोर्सेस ऑफ इनकम्स, वहाँ वो लिमिटेड होने लगे, महदूद होने लगे, फिर वहाँ पर तो फिर जब वो देखता है कि ये तो बस मेरे पास अब इतने ही रह गए, तो फिर वो भी बहुत वो है सो अपने पास की नेमत या पैसा, उसको बहुत उसकी क़द्र क़ीमत को जानते हुए बहुत एहतियात से उसको खर्च करता है। जी, खर्च करने की ज़रूरी जगह ही खर्च करता है, बेजा इसराफ से अपने आप को रोक लेता है। इसी तरह से आखिरी जो दिन या नेमत का जो आखिरी हिस्सा होता है, वो आखिरी हिस्से की क़द्र क़ीमत होती है। इस्लामी साल का सबसे आखिरी महीना ज़िलहिज्जा का महीना है, जैसा कि हम और आप में तकरीबन हर आम व ख़ास भी जानते हैं कि इस्लामी साल का पहला महीना माह मुहर्रमुल हराम है, मुहर्रम का महीना है, तो आखिरी महीना ज़िलहिज्जा का महीना है, तो ये आखिरी महीना के साल ख़त्म हो रहा है, इस्लामी साल का इख्तिताम है, तो फिर उस महीने की क़द्र क़ीमत का एहसास हर मुसलमान को होनी चाहिए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक अल्लाह तबारक व ताला ने इस महीने की क़द्र क़ीमत को बयान भी फरमाया है, जिस तरह से रब तबारक व ताला ने सूरतुल फज्र में 30वें पारे का ये सूरा है, इसमें अल्लाह तबारक व ताला ने इस ज़िलहिज्जा के 10 दिनों की 10 रातों की कसम अल्लाह ने याद फरमाई है, वल फजरी व लयालिन आशर, फजर की कसम और 10 रातों की कसम है, अल्लाह पाक कसम को याद फरमा रहा है, अल्लाहु अकबर। उन 10 रातों की कसम, ये ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 रातें मुफस्सरीन फरमाते हैं, इसके 10 दिन जो इब्तदाई ज़िलहिज्जा के 10 दिन है, वो इतनी अहमियत के और इतने मोहतम बिशान है कि रब तबारक व ताला ने इनकी कसम का तज़किरा कुरान करीम में फरमाया है, अल्लाहु अकबर। आप इसका अंदाज़ा लगाइए,
माह ज़िलहिज्जा की अहमियत को जानी है कि ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों की कसम अल्लाह तबारक 10 रातों की कसम याद फरमाएँ। मुफस्सरीन फरमाते हैं कि 10 रातों की कसम अल्लाह तबारक व तआला ने याद फरमाया है, लेकिन साथ साथ रातों के साथ दिन भी इसके अंदर शामिल हैं। यहाँ पर से देखिए, वहाँ भी देखते हो, रातों के साथ दिन भी इसके अंदर शामिल है कि अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक जहाँ पर ये रातें मोहतम बिशान है, तो ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिन भी मोहतम बिशान है, बड़ी शान व आज़मत वाले हैं। चुनांचे अहादीस शरीफा में आया है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इन ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में, इब्तदाई जो 10 दिन है यानी पहली ज़िलहिज्जा से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक जो इब्तदाई 10 दिन है, इन दिनों में बंदों का कार्य खैर अंजाम देना, नेक अमल करना, भले काम करना, सदका व खैरात करना, नेकियां अंजाम देना, अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक साल तमाम की सारी इबादतों से ज़्यादा बेहतर है, यानी इससे ज़्यादा महबूब तरीन अल्लाह तबारक व ताला के पास, अल्लाह ताला के नज़दीक कोई नेक अमल नहीं, नेक अमल पसंदीदा नहीं जितना के ज़िलहिज्जा के इन 10 दिनों में जो बंदा नेक अमल करता है। अब इसमें वाज़े तौर पर बात आ गई, दीगर महीनों में, दीगर और महीनों में, दीगर और दिनों में बंदा जो नेक अमल करता है, तो माह ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में किया जाने वाला नेक अमल अल्लाह तबारक व ताला को सबसे ज़्यादा पसंद है। बंदा दीगर दिनों में जो नेक अमल अंजाम देता है उससे ज़्यादा पसंद है इन 10 दिनों में नेक अमल करना। अल्लाहु अकबर, क्या हमारी ज़िम्मेदारियाँ बढ़ नहीं जाती कि हम खुसूसियत से एहतमाम करें, इन 10 दिनों का एहतमाम करें कि अल्लाह तबारक व ताला को जब इतना ज़्यादा पसंद है बंदे का नेक अमल करना, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत और जस्तजू के साथ नेक अमाल अंजाम देंगे माह ज़िलहिज्जा के, ज़िलहिज के इब्तदाई 10 दिनों में। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने हैरत और इस्तेजाब के साथ पूछा, ज़िलहिज्जा के यानी इब्तदाई 10 दिनों की अहमियत इतनी ज़्यादा है कि अल्लाह ताला को इसमें बंदे का नेक अमल करना सबसे ज़्यादा पसंद है कि बंदा किसी दीगर महीनों में नेक अमल अंजाम दे, उससे कहीं ज़्यादा बढ़कर इन 10 दिनों में नेक अमल अंजाम देना अल्लाह ताला को पसंद है। अल्लाहु अकबर, ताज्जुब से सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम ने दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, क्या जिहाद करने यानी और दिनों में बंदा जो जिहाद करता है, जिहाद की इबादत कोई मामूली इबादत नहीं, कोई घर बैठे नरम गद्दों पे बैठे, नरम ब्लैंकेट्स, गरम ब्लैंकेट्स ओढ़कर नरम आराम दे बिस्तरों पर या गद्दियों पे बैठकर इबादत अंजाम दी जाने वाली इबादत नहीं है, वो तो सख्त तरीन गर्मियों में, कड़ी धूप में, चटियल मैदानों में, जी तलवारें बेनियाम तलवारें लेकर राह खुदा में जिहाद करने का मामला, जान भी जोखम में है, माल भी लुटता है, जान भी लुटाने के लिए मैदान जिहाद में बंदा उतर जाता है। जिहाद अल्लाह ताला के नज़दीक अफजल तरीन अमल है कि बंदा अल्लाह तबारक व ताला के लिए अपनी जान और माल की कुर्बानी दे। तो सहाबा किराम ने दरियाफ्त किया कि या रसूलल्लाह, क्या जिहाद करने यानी और दिनों में जो बंदा जिहाद करता, इतना अहम तरीन और अफजल तरीन अमल है जिहाद का, जिहाद फी सबीलिल्लाह, क्या राह खुदा में जिहाद करने से भी ज़्यादा अल्लाह तबारक व ताला को माह ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में इबादत बंदे का नेक अमल करना उससे भी ज़्यादा पसंद है? नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया, हाँ राह खुदा में बंदा जो जिहाद करता है और दिनों में, उससे भी ज़्यादा महबूब तरीन पसंदीदा बंदे का अमल, नेक अमल अंजाम देना माह ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में है, इल्ला ये कि बंदा अपनी जान और माल लेकर जो राह खुदा में जिहाद के लिए निकलता है कि उसका माल भी अल्लाह की राह में काम आ जाए और उसकी जान भी अल्लाह की राह में काम आ जाए, यानी जान की भी कुर्बानी उसकी हो जाए और माल की भी कुर्बानी अल्लाह ताला कबूल कर ले,
तो फिर इसके अलावा यानी जिहाद का जो मामला है महज जो जिहाद का उससे भी ज़्यादा पसंद है अल्लाह ताला को के माह ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में बंदा नेक आमाल अंजाम दे। राह खुदा में जिहाद यकीनन अफजल है इन दिनों के अमल से, इन दिनों की नेकियों से ज़्यादा उस वक्त में ज़्यादा अफजल और ज़्यादा पसंदीदा है अल्लाह को कि बंदा शहीद हो जाए, बंदा शहीद हो जाए, उसकी जान चली जाए, वो अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंद। उसके बाद महज जिहाद करना, जिहाद करना और बहैसियत गाजी वापस जिंदा वापस आ जाना, गाजी की हैसियत से वापस जिंदा आ गया लेकिन राह खुदा में जिहाद का अमल अंजाम दिया, ये जो जिहाद है इससे ज़्यादा पसंदीदा अल्लाह ताला को माह ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में इबादत अंजाम देना, कार खैर अंजाम देना और नेकियाँ अंजाम देना है। तो इन 10 दिनों में इबादतों का खूब एहतमाम किया जाए। माह ज़िलहिज्जा की आमद से कबल हमारी जो जिम्मेदारियाँ बन जाती हैं वो हजरात जिन पर क़ुरबानियाँ वाजिब हैं उनके लिए भी, और वो हजरात जिन पर क़ुरबानी वाजिब नहीं है उनके लिए भी आदाब में ये बात है, आदाब में ये बात है, मुस्तहब और पसंदीदा ये बात है। अहादीस शरीफा में जिसका ज़िक्र आया है, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात में जो बातें आई है कि बंदा ज़िलहिज्जा के इब्तदाई तारीख पहली तारीख से लेकर क़ुरबानी होने तक, क़ुरबानी होने तक बंदा अपने बाल और अपने नाखून, अपने जायद बाल न निकाले, बाल न तरशवाए, जो इस्लामी आदाब में से है कि हफ्ते में एक मरतबा, क्या खा रहे बेटा, मस्जिद है, मस्जिद में खाना मना है, जाइए कुल्ली कर कर आइए, कुल्ली करके आइए, निकल जाइए, या सख्त तरीन जुर्म है, गुनाह है मस्जिद में खाना, खाली बैठे भी तो नहीं खाना है, बयान चल रहा, खुतबा तो दूर की बात है, अगर खाली भी मस्जिद में बैठे तो खाने की मुमानात है, खाना नहीं है, इजाज़त नहीं है, बशर्ते के एतिकाफ़ में मोतकिफ़ है तो एतिकाफ़ वाले के लिए इजाज़त है, आदाब है मस्जिद के जानना ज़रूरी है हर मुसलमान के लिए। बहरकैफ मैं बता ये रहा था, ये आदाब में से कि हफ्ते में एक मरतबा नाखून को तरशवाना है जी, ज़ेर नाफ और बगल के बाल निकलवाना है, जो जायद बाल है निकलवाना है, जो इंसानी नज़ाफ़त का तकाज़ा है, इंसान की नज़ाफ़त सफाई और सुथराई का तकाज़ा है कि इंसान ये अहतमाम करे, ये आदाब में से है। लेकिन और इसी तरह ज़िलहिज्जा के खसूसियत से आमद से कबल ज़िलहिज्जा शुरू होने वाला है, मिसाल के तौर पर रात, कल रात चांद रात का इम्कान है तो कल रात आने से पहले बंदा अपने बाल वगैरह निकलवाए के 10 ज़िलहिज्जा तक यानी क़ुरबानी होने तक फिर बाल निकालने की नौबत ना आए, नाखून तरशवा लें, नाखून अगर बड़े हो गए हों तो वो तरशवा लें, अगर तो ये एहतमाम बंदा कर लेता है तो फिर यहाँ तक आया है कि अगर वो क़ुरबानी उसके ऊपर वाजिब ना भी हो तो रिवायात में आया है कि अल्लाह ताला क़ुरबानी देने का सवाब उसको अता फरमाता। तो ये मुस्तहब चीज़ों में से, मुस्तहबात में से है कि ऐसा कुछ एहतमाम करे। तो क़ुरबानी जिनके ऊपर वाजिब है वो ज़्यादा एहतमाम करें, इस मामले का ज़्यादा खसूसियत से तवज्जो दें और एहतमाम करें, और जिनके ऊपर क़ुरबानियाँ वाजिब ना भी हों वो भी एहतमाम कर लें तो उनके लिए भी बायस सवाब है और मुस्तहब है ये अमल, इसका एहतमाम करें आप हजरात। और खसूसियत के साथ ज़िलहिज्जा के आगाज़ से ही खाली अवकात में भी अपने ज़िक्र अज़कार, तो मोमिन के लिए तो हमेशा ही अज़कार में ज़िक्र फ़िक्र में रहना है, ज़ुबान से ज़िक्र भी करना है और जहन से दिमाग से फ़िक्र भी करना है, अपनी आखिरत की सवारने की फ़िक्र के साथ अल्लाह को राज़ी करने की फ़िक्र करना, अपनी उखरवी भलाई और आखिरत के नुकसान से अपने आप को बचाने की फ़िक्र में, ज़िक्र फ़िक्र में रहना तो रहना ही है लेकिन खसूसियत के साथ ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में आप ज़िक्र अज़कार की आदत अपना लें, ज़िक्र अज़कार को अपना शियार बना लें, उठते बैठते ज़िक्र अज़कार करें। यहाँ तक के रिवायात में आया है हम उमूमी तौर पर जनाजे के साथ में जो तकबीर और तहलील तस्बीह सब शामिल है उसके अंदर, सुबहानअल्लाह ये तस्बीह है यानी सुबहानअल्लाह की पाकी बयान करना, तहमीद अल्लाह ताला की हमद बयान करना इसको तहमीद अल्हम्दुलिल्लाह जबल, तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने को कहते हैं जी, सुबहानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर इसको तकबीर कहते हैं जी, तस्बीह तहमीद
तहलील और तकबीर, ये चारों चीज़ें उन वो तस्बीह में शामिल हैं जो दुआ कह लीजिए जनाजे को ले जाने की दुआ के तौर पर हम पढ़ते हैं। जैसे ही जनाजा उठा लिए कंधों पर, सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये पढ़ते हैं ना, तकरीबन सबको याद भी हो जाता है। दीगर और छोटी सी हट के तस्बीह अगर बोले या ऐसा मिलाकर पढ़ने का बोले तो मुश्किल होती है, उसको याद भी नहीं होता। लेकिन कई जनाजों के साथ में जाने का इत्तेफाक या जनाजे जाते हुए देखने का इत्तेफाक होता है तो याद भी रह जाती है। सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, ये सारी चारों चीज़ें इसके अंदर शामिल है। अल्लाह की पाकी बयान करना भी है, अल्लाह की वहदानियत ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के एक होने का, वहदहु ला शरीक होने का भी बयान इसके अंदर, तहलील भी है, तहमीद भी, अल्लाह की हम्द भी बयान कर रहे हैं आप, और तकबीर अल्लाह की बड़ाई भी बयान कर रहे हैं इसके अंदर आप। तो अहादीस में आया है कि बंदा ये जिक्र खुसूसियत से ये जिक्र का अहतमाम करें ज़िलहिज्जा के इब्तदाई 10 दिनों में। इन 10 दिनों में अगर अहतमाम करने लगे, आदत बना लें, तो फिर उम्मीद है कि बंदा आगे के दिनों में भी मुस्तकिल तौर पर आदी हो जाए अपने ज़िंदगी में अल्लाह ताला के ज़िक्र करने का, अल्लाह पाक की तस्बीह बयान करने का और अल्लाह का ज़िक्र करने का आदी बन जाए। बहरकैफ़ हमें इन बहानों से, हमें इन नेकियों के आदी बनना है, अपने आप को आदी बनाना है, हैबिचुएट करना है, आदत डालना है हमें अल्लाह का ज़िक्र करने की। क्योंकि ज़िक्र कर चलते फिरते अल्लाह के ज़िक्र की आदतें अपना लेंगे तो यकीनी तौर पर मौत तो कभी भी किसी भी आन किसी भी हालत में आनी है। अगर बंदा अल्लाह के ज़िक्र का आदि बन जाए और उसी ज़िक्र करने की आदत के साथ ज़िंदगी गुजारने लगे तो फिर उसी ज़िक्र करने की कैफियत में उसे मौत आएगी। जब ऐसी हालत में मौत आएगी तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बशारत है, ये फरमान है, ये खुशखबरी है और ये पेशीन गोई है कि फिर कल क़ियामत के दिन भी वो बंदा उठाया जाएगा तो अल्लाह का ज़िक्र करता हुआ उठाया जाएगा। हज़रात गिरामी, तो ये आदत, तो ये ज़िक्र को आप अपना लें, इख्तियार कर लें और ज़िलहिज्जा के दिनों में खूब खूब अल्लाह की इबादत करें। क्योंकि अल्लाह ताला को इन दिनों में इबादत करना, बंदे का इबादत करना बहुत ज़्यादा पसंद है, चे जाए के दीगर और दिनों में बंदा इबादतों को और कड़ी और मेहनत वाली इबादतों को अंजाम दे, उससे ज़्यादा पसंद अल्लाह ताला को इन दिनों में इबादत करना है। न सिर्फ पसंद है बल्कि अल्लाह ताला अजर व सवाब को भी बढ़ा देता है। यहाँ तक आया है कि इस दिन का रोज़ा, एक दिन का रोज़ा हर दिन का, ज़िलहिज्जा के इब्तदाई तारीख से लेकर 10वीं तारीख तो कुर्बानी की तारीख होती है, अरफा के दिन तक का रोज़ों के अहतमाम का जहाँ तक ताल्लुक़ है, ये हर दिन का रोज़ा मुकम्मल एक साल की इबादत का सवाब देता है। और हर रात ज़िलहिज्जा की इब्तदाई पहली शब से लेकर आखिरी 10वीं शब तक पूरी 10 रातें, 10 की 10 रातें हर रात शब कदर से ज़्यादा फजीलत अपने अंदर रखती है। यह हदीस में यह फजीलतें बयान की गई, एक तरफ फजीलतें बयान की गई, एक तरफ हमें उभारा भी जा रहा है कि अल्लाह ताला को इन दिनों में अमल करना बंदे का बहुत ज्यादा पसंद है दीगर और दिनों में अमाल करने और नेकियां करने से ज्यादा। तो लिहाजा ज्यादा से ज्यादा नेकियों का अहतमाम करें। कुर्बानी का मामला है इंशाअल्लाह, क्योंकि मैं जुमे की फजीलत और जुमे की अहमियत पर बयान शुरू किया था गुज़िश्ता, लेकिन हालात के पेश नज़र कुर्बानी बिल्कुल करीब है, ज़िलहिज्जा की अहमियत का भी यह मामला है, फिर साथ ही साथ कुर्बानी की अहमियत और कुर्बानी के मसाइल का भी मामला है। इंशाअल्लाह आइंदा जुमे को कुर्बानी के मसाइल और कुर्बानी की अहमियत और उसके फरीज़े की अदायगी के सिलसिले में जो कुछ गलत फहमियाँ बाज़ गोशों से फैलाई जा रही हैं, उन गलत फहमियों का इजाला भी इंशाअल्लाह मैं कुरान और हदीस के ज़रिए से मैं उन गलत फहमियों को दूर करने की भी कोशिश करूँगा। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम पर लुत्फ़ करम फरमाए। मौला तबारक व ताला ज़िलहिज्जा के इब्तदाई इन 10 दिनों को अपनी इबादतों और अपनी रज़ा और खुशनुदी के कामों के साथ अंजाम देने की हमें तौफीक अता फरमाएँ और अपने नाराज़गी वाले कामों से अल्लाह तबारक व ताला हमें बचाए रखे। आमीन बिजाही सैयदुल मुरसलीन व सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिही व सहबिही अजमाइन। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।